हेलो दोस्तों, मैं अभी ये ऑडियो कार्ड लगाऊंगा। इसमें ऑडियो कार्ड इंस्टॉल करके दिखाऊंगा। इसमें साउंड नहीं था, ये एलईडी टीवी का मदरबोर्ड में। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल पे सब्सक्राइब कीजिए और मेरा बाकी वीडियो देख सकते हैं। कनेक्शन थैंक यू करता दोस्तों। हूँ, ठीक है। कनेक्शन करके मैं दिखाता हूँ आपको। देखते रहिए। सब कनेक्शन कर दूंगा एक एक करके। मैंने इसका सप्लाई वायर लगा दिया है 12 वोल्ट पे।